नीचे दिए सब्सक्राइब बटन सो नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को वेलकम एंड वेलकम बैक टू माई चैनल वेदियर इन वीडियो. ऑफकोर्स आपको टाइटल से पता ही चल गया होगा ये वीडियो किस बारे में होने वाला है. सो दिस वीडियो इज ऑल अबाउट टेस्टिंग फॉर योर 52 फाउंडेशन विच आई हैव बॉट रिसेंटली. एंड बिकॉज ये मेकअप आर्टिस्ट के बीच में बहुत ही ज़्यादा बहुत उनका फेवरेट फाउंडेशन होता है. जितने भी मेकअप आर्टिस्ट इस फाउंडेशन के बारे में हर कोई अच्छी बात बोलता है. सो आई थॉट टू व्हाई नॉट जस्ट परचेज एंड टेस्ट इट आउट. सो इस वीडियो में इसी बारे में होने वाला है. एंड इफ़ यू लाइकिंग दिस मेकअप ऑफकोर्स मैंने बेस तो आपको उसमें दिखाया है बट आई look and all of the other things wo mere instagram pe hoga. so @tanazolofficial my instagram handle is this. if you want to see how I created this look so you can for sure follow me on. so without further ado let's get started with today's video. so yeah guys from the intro as you guys have known ki I'm going to test today the foundation. these are the forever 52 foundation forever 52 professional ultra definition liquid foundation. these are makeup artist favorite foundation and I got two shades because I do mostly makeup on different skin tones. so I want that I have foundation for every skin tone. so that's why I've got my hands on these foundations. these are two shades. these are FLF 011 and FLF 04. I got these two shades. and first of all let's talk about the packaging. if I talk about the packaging so they comes in this black cardboard packaging. nothing great but yeah the black classic cardboard packaging it comes with. and if I talk about the inner packaging, on the outer packaging all things are mentioned like the expiry, the price, the ingredients of course, and all of that. and yeah it's yeah ab main aur kya bataun. and if I talk about the inner packaging so it's looks somewhat like this. it come this is a frosted glass bottle and it comes with a sleek packaging. I mean I just love this packaging because foundation should come with a pump because it is easy to get the foundation in right quantity. otherwise you need to be very careful while holding this because if it's dropped then for sure it gonna break because it is a glass frosted bottle. so yeah that's all I want to say about the packaging. yeah so if I talk about the formula and as you guys can see it's not runny at all. foundation ko bhi main saath mein karti hu taki pata chale ki kya pata different shades mein formula thoda different ho. so yeah this is the other shade. this is the FLF 11 the lighter shade. yeah so yeah this is the lighter shade. so yeah of course the formula is not runny at all. I mean ekdam bhi niche nahi aa raha hai as if ye liquid hai fir bhi. so see मैं आपको ये दोनों शेड अपने द लाइट शेड इज लाइट फॉर मी एंड ऑफ कोर्स द डार्क शेड इज लाइक वेरी डार्क फॉर मी. सो ऑफ कोर्स इन दो शेड्स को मिला के आप कोई भी शेड बना सकते हो अपने अकॉर्डिंग. एंड दोनों के अंडरटोन्स येलो हैं. आई एम गोइंग टू मिक्स दीज टू फाउंडेशन. आई मीन इन फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसमें थोड़ा सा लाइट फाउंडेशन में थोड़ा सा डार्क फाउंडेशन मिक्स करूँगी. एंड ऑफकोर्स वन थिंग विच आई वॉन्ट टू स्पेसिफाई कि ये एकदम भी ऑक्सीडाइज नहीं होता है. जब भी आया था तभी आई गॉट अ स्वॉच एंड जो मेबलिन का कौन सा 24 आवर्स सुपर स्टे फाउंडेशन वो ऑक्सीडाइज होता है आफ्टर अराउंड हाफ एन आवर बट दिस डजन ऑक्सीडाइज एट ऑल. सो या आई थिंक दिस इज़ माई शेड. जब तक हम ना स्किन केयर करते हैं तो आपको पता चल जाएगा ये थोड़ा सा भी ऑक्सीडाइज करता है या नहीं. लेकिन मैंने तब लगाया था तो बिल्कुल ऑक्सीडाइज नहीं किया था. सो लेट्स सी. तब तक हम थोड़ा सा स्किन लगा रही हूँ. After that, I am going to apply some primer. This Nykaa Prep Me Up primer. I'm using this Nykaa Correct Concealer Palette, and उसमें से ये मैं dark shade लेके, as you guys can see, मैं बहुत ही कम quantity में लगा रही हूँ. मैं वही लगा रही हूँ जहाँ पे मुझे pimples हैं.
मैं एक ही जगह पे डाब डाब कर रही हूँ, मैं मूव ड्रैग नहीं कर रही हूँ। आफ्टर दैट इट्स टाइम टू अप्लाई एंड टेस्ट द फाउंडेशन। सो एज यू गाइस कैन सी, बिल्कुल भी क्या बोलते हैं ऑक्सीडाइज नहीं हुआ है। सो लेट्स वेट, दोबारा से थोड़ा सा ले लूँ इस पर इतना सा, एंड उसमें ये जो डार्क शेड है वो मैं मिक्स करूँगी, लेकिन पहले मैं ये लाइट शेड देखती हूँ कितना कैसा हुआ। आई थिंक थोड़ा सा लाइट है मेरी स्किन टोन से, तो मैं थोड़ा सा, मैंने यहीं से थोड़ा सा डार्क शेड उठाया है, इधर मिक्स करा है। तो आई थिंक दिस इज माई शेड, ये थोड़ा सा डार्क था। सो मैं यूज़ कर रही हूँ एक फ्लैट ब्रश, फ्लैट कबूकी ब्रश, एंड उससे मैं ब्लेंड करूँगी टू सी दी कवरेज, बिकॉज ऑफकोर्स ब्लेंडर से कवरेज कम हो जाती है, सो वी नीड टू सी दी कवरेज, राइट। तो मैं मैंने पहले बहुत एक लाइट वो लगाया, आई मीन लाइट लेयर लगाई है, ताकि कवरेज हमें दिख सके कि कैसी इसकी कवरेज आ रही है। इनको ड्रैग नहीं कर रहे हैं बिकॉज वी वॉन्ट, क्योंकि हमने जो कंसीलर लगाया था नीचे, अगर हमने ड्रैग किया ना ऐसे तो बेस से वो हमारा हट जाएगा, वी डोंट वॉन्ट दैट। लेयर पे आई मीन फुल कवरेज आएगा। वाओ व्हाट अ फिनिश यार, आपको यहाँ पे थोड़ा ग्रेनेस लग रही है जस्ट बिकॉज कि मैंने सही से लगाया नहीं है। सो मैं फिर से लाइट शेड ले रही हूँ एक और लेयर लगाने के लिए। या दैट दिस मच इज इनफ, एक्चुअली थोड़ा सा हल्का सा और, या एंड इतने में, और मैं फिर से ये डार्क फाउंडेशन मिक्स करूँगी थोड़ा सा। ओ माई गॉड, आई मीन इसमें आपका फुल कवरेज है, आई मीन आप देख सकते हो हाउ माई स्किन इज़ लुकिंग सो हेल्दी। सो आई मीन अभी तो थोड़ी पेल लग रही है, ऑफकोर्स ये बम्स तो नहीं छुपेंगे ना, तो ये थोड़े से बम्स हैं इसलिए ये नहीं छुप सकते, तो इसलिए इट्स ओके अगर उन्होंने उसने नहीं छुपाया तो। बाकी माई फाउंडेशन इज़ लुकिंग सो गुड। सम कंसीलर जो कि थोड़ा सा लाइट शेड है, सो इसके बाद आई एम गोइंग टू कम्प्लीट माई मेकअप, माई लिप्स, माई आईज एंड ऑल ऑफ थिंग, देन आई विल बी राइट बैक एंड लेट यू नो माई फाइनल वर्डिक्ट अबाउट दिस फाउंडेशन। सो आई सी यू इन अ बिट। सो यार गाइस, जैसे कि भी आपने देखा मैंने अपना बेस कर लिया था एंड आई हैव डन माई फुल फेस ऑफ मेकअप, मतलब पूरी आईज ग्लैम आईज विद लाइट न्यूड लिप्स। सो इफ यू वॉन्ट टू सी दिस मेकअप लुक, ऑफकोर्स मैंने आपको बिगिनिंग बताया कि आप मेरे को इंस्टा पर फॉलो कर सकते हो, क्योंकि इसका आई जी टी वी वीडियो मैं इंस्टा पर डालने वाली हूँ। इफ़ यू वॉन्ट यू कैन फॉलो मी। एंड अगर मैं इस फाइनल वर्डिक की बात करूँ इस फाउंडेशन की, तो आई एम इन लव विद दिस फाउंडेशन, क्योंकि फर्स्ट लेयरिंग में, आई मीन जब मैंने पहली लेयर लगाई थी बिल्कुल, तो उसमें मुझे काफ़ी अच्छा कवरेज मिला, हालांकि मैंने ब्रश यूज़ किया था, सो दैट आई एम कीपिंग इन माइंड कि मैंने ब्रश यूज़ किया था, इसलिए मुझे बहुत प्यारा कवरेज मिला। एंड सेकेंड लेयर में तो बिल्कुल यार फुल कवरेज हो गया था, एंड ब्लेंडिंग में भी बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं हुई, आई मीन ब्रश अच्छे से ब्लेंड नहीं होते, लाइन्स आ जाती हैं, बट इफ़ आई टॉक इन रियल, आई मीन मेरे फेस पे कहीं पे भी लाइन्स एंड ऑल नहीं लग रहे हैं, कहीं पे भी मेरा फेस पे फाउंडेशन केकी नहीं लग रहा है। ऑफकोर्स मेरा फुल फेस ऑफ मेकअप है, तो आप सामने से देखोगे तो ऑफकोर्स लगेगा कि मैंने मेकअप किया, किसी को भी लगेगा, बट इफ़ आई टॉक अबाउट द कवरेज एंड द ऑक्सीडाइजेशन, क्योंकि मैंने अभी इसको इसको मेकअप करके काफ़ी देर किया है, उसके बाद मैंने पूरा आई लुक किया, उसमें टाइम लगा, तो ऑक्सीडाइज तो बिल्कुल भी नहीं होता है। फाउंडेशन अराउंड कुछ
799 रुपीज़ का आता है एंड मैं स्टार्टिंग में MRP बताना भूल गई थी एंड इसकी क्वांटिटी 30 ml है। सो 30 ml ऑलमोस्ट सभी फाउंडेशन की क्वांटिटी होती है। इन ऑफ ए फाउंडेशन की क्वांटिटी आपको आराम से 2-3 साल चलेगा एंड मतलब एग्जैक्टली मुझे याद नहीं, कुछ 10% ऑफ था, तो आप कैलकुलेट कर लेना कितने का मिला होगा मुझे। एंड आई हाईली रिकमेंड दिस फाउंडेशन क्योंकि मुझे भी फर्स्ट टाइम में मैं पहले सोच रही थी कि मुझे 2 लेने चाहिए कि नहीं, बट मैंने जिनसे भी इस फाउंडेशन के बारे में सुना, सबसे अच्छी बात सुनी, किसी से मैंने नेगेटिव रिमार्क नहीं सुना था, इसलिए आई हैव कॉन्फिडेंस कि हाँ मैं दोनों फाउंडेशन लेती हूँ। एंड मैंने सब खुद से लिया है, ऐसा कुछ नहीं किसी ने मुझे दिया है। सो या एंड खुद से मैं आपको दिखा रही हूँ एंड मैं बेस लुकिंग सुपर ऑसम। आप खुद देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है मेरा बेस। एंड या सो बहुत ज़्यादा मैंने बोल दिया। सो या गाइस दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया हो सो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। अगर आप यहाँ तक देख वीडियो देख रहे हो तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी कर देना। एंड आई सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो। अंटिल देन टेक केयर, खुद से प्यार करिए, खुश रहिए। बाय बाय।